तो हम लोग जा रहे हैं थकुली उड्यार। ये थकुली उड्यार का सीढ़ी शुरू हो गया यहाँ से और दिख रहा चना गाँव। अभी हम आपको दिखाएंगे थकुली उड्यार। उड्यार में क्या होता है, हाथ मारो ऐसे धम धम आवाज आती है। यह हनुमान मंदिर का लिखा, सिद्ध कर हनुमान जी लिखा है। ऊंचा ऊंचा पहाड़ का हनुमान मंदिर एकदम ऊंचा है। और नीचे रामगंगा बह रही है। ये कौन सा गांव बोला है? चौना, चौना गांव। ऊपर क्या होगा? चलिए दिखाते हैं आपको नया चीज। हाँ भाई, विशाल पत्थर, इतने बड़े पत्थर नहीं ऊंचाई में, अगर लुढ़केंगे तो कहाँ जाएगा ये। तो जहां हम आपको दिखाना चाह रहे हैं ढकुली उड्यार जो है, वो जब ग्रिल खत्म हो जाएंगे कह रहे हो, वहां पर मिलेगा वो। अभी तक ग्रिल समाप्त हुए नहीं। थकुली उड्यार आने वाला है, आने वाला है थकुली उड्यार। ये है थकुली उड्यार। ये आवाज आ रही है आवाज? आवाज आ रही है। अरे बाबा रे, थकुली उड्यार के अंदर हम भी बजाते हैं। जरा इधर आके देखो, आगे। चप्पल खोल जाओ नहीं तो फिसलोगे। चप्पल वो ताल दो जरा। इधर की तरफ आओ, इधर से थोड़ा आगे जाके बजाओ। फिसलन है क्या? कौन लग रहा है? वाह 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 वाह, देखा जय जय को तांबे के तौले पे जाता है। ये देखने के लिए हम आए इतना दूर अपने गांव छोड़ के। ओह माय ओह गॉड, माय गॉड। ये नीचे भैया बहुत नीचे, बहुत ज्यादा नीचे मत जाओ नहीं तो फंस जाओगे। नीचे नहीं जाते, फंस जाएंगे नीचे। बहुत उड्यार है अंदर। अरे बाप रे, ओए होए होए। इतना बड़ा बड़ा विशाल पत्थर और गिरेंगे तो कहाँ जाएगा इस। ये देखो मोटा मोटा, और ये तो दिखा दिया अभी आपको जहाँ बज रहा था। ये है वो विशाल पत्थर है। तो आपको दिखा दिया हमने। तो बजने में खाली कैसे आवाज आती है। अभी आइए यहाँ देखिए, बहुत आनंद है। अच्छे, अरे घूमने में बहुत अच्छी जगह है। पेड़ है यहाँ। थकुली उड्यार, पढ़ो मैं नाम क्या, थकुली उड्यार है, मैं भूल जा रहा हूँ बार बार। इतनी अच्छी जगह है। तो कैसा लगा आपको यहाँ पे? कुछ लगा, ठीक लगा? आपको पूरे दिखाते हैं। ये है थकुली उड्यार का टॉप पोस्ट। तो यहाँ हम आपको दिखाते हैं पूरा गांव, चारों ओर जो दिखता है वो दिखाएंगे। रामगंगा हो गया, चौना गांव हो गया, आगे ऐसे वो गांव है, वो गांव, और वो है नेत्रा मंदिर। वो ये वाला नेत्रा मंदिर है। बाकी गांव है, कपडोली है, और भूमि 2000 टमटम, कुछ मासी भूमि वगैरह, बहुत गांव है दूर दूर तक। ये पेड़ जो पत्थर के ऊपर है, हरा भरा हो रखा है। देखो इसको खाद पानी कहाँ से मिल रहा है इसको? प्रकृति दे रही है।
यहाँ कोई चीज बेकार नहीं हुई है, इतना साफ सुथरा बना रखा मंदिर। ये देखो, ये पूरा खरपतवार खत्म कर रखा है यहाँ का। उमरिया धोखे में खोए दियो रे, धोखे में खोए दियो रे, उमरिया धोखे में खोए दियो